आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके सैमसंग फ़ोन में कॉल करने पर आवाज़ नहीं आ रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए, नीचे आकर ये ऐप्स आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। ऐप्स पे क्लिक करेंगे, अब फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो अब नीचे आइए, नीचे आने पर आएगा डायलर या फिर मोबाइल का फ़ोन ऐप। तो यहाँ पे ये फ़ोन ऐप आएगा, फ़ोन पे क्लिक करिए। तो यहाँ पे ये फ़ोन ऐप आएगा, फ़ोन पे क्लिक करिए। नीचे राइट में फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए। नीचे आइए, स्टोरेज आएगा, इस पे क्लिक करिए। क्लियर कैशे पे क्लिक करिए, क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, डिलीट या फिर ओके करिए। तो ये करने से कोई डेटा कुछ डिलीट रीसेट नहीं होता है। अब यहाँ पे बैक आइए, बैक आने पर सेटिंग में नीचे आइए, नीचे जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करिए और नीचे आइए रीसेट आएगा, रीसेट पे क्लिक करिए और नीचे आइए रीसेट मोबाइल नेटवर्क सेटिंग्स आएगा, इस पे क्लिक करिए। अब ये सिम 1 सिम 2 सेलेक्ट करिए। तो नीचे अब ये रीसेट सेटिंग्स आएगा, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद अपना फ़ोन का लॉक पासवर्ड एंटर करिए और नीचे रीसेट पे क्लिक करिए। ये करने से कोई डेटा कुछ डिलीट रीसेट नहीं होता है, बस नेटवर्क सेटिंग्स रीसेट होती है। तो ये रीसेट पे क्लिक करिए, उसके बाद फ़ोन को रीबूट करिए, बंद करके चालू करिए और अब चेक करिए सैमसंग में कॉल करने पर आवाज़ आ रहा है। फिर भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम या फिर माइक्रोफोन से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये आप अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर या फिर किसी मोबाइल रिपेयरिंग शॉप पे ज़रूर चेक करा सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।